एक नगरपालिका क्षेत्र में एक रास्ता है, उसी पे अवैध अतिक्रमण करके पिलर बना लिए गए थे। उन्हीं को नोटिस देने के बाद जो है हटाया नहीं गया था, उसी को आज हटवाया जा रहा है। तो जो निर्माण किया था अवैध निर्माण था? हाँ, रास्ते के ऊपर जो है उसे दरवाजा लगा के अवैध जो है तरीके से निर्माण किया गया था पिलर लगाने के बाद। स्टे चल रहा था क्या? नहीं, इसमें 2 तारीख तक स्टे दिया गया था माननीय सिविल न्यायालय के द्वारा, परंतु वर्तमान में कोई किसी तरह का स्टे नहीं है और 2 तारीख के बाद कोई स्टे यहाँ पे नहीं है इस समय। तो उसी आधार पर, चूंकि 2 महीना पहले ही नोटिस दिया जा चुका है, तो उसी आधार पर रास्ते के ऊपर जो अतिक्रमण था इसी को हटाया जा रहा है।